Hey guys, and welcome back to my channel, the Himal Ranger. So today actually I was planning to go on a ride, but I remember that I had to service my bike because it's been around more than 3-4 months, and I have traveled around 5,000 kilometers. I need to change my engine oil as well. So this Saturday today, so my plan changed and I had to service a bike. So yesterday I called the service center and I found out that they have the facility to get service at home itself. I never knew that because usually I take my bike to the service center and I get service over there. But they said that I can evaluate at home itself. So I said, okay, fine, that's good. Why not? Let's evaluate and make a video out of it and share with you guys my personal experience on about how was it when I take servicing at home, or is there any difference between both the servicing. So let's see. So actually I'm waiting for the guy. He's coming from the Ship Mandi, and I'll let you know how it turned out. Also, so stick with me till the end and you will know entire my review about the servicing at home. Okay guys, so he is here, finally the guy from Royal Enfield service center. He's here. आपका नाम भैया क्या है? Hriday Mandal. So he's here, so he's gonna pamper my classic 500cc. So this is my first paid servicing, so I'm gonna share the rate, how much, what is at the later point of the video. So right now he came in this bike. ये बाइक देखने में भी काफ़ी सुंदर है. Yeah, so now basically the first step is I think he's gonna change the engine oil. Then I have a couple of issues in my bike. I need to change this bulb, and also the low fuel indicator currently is not working, so he's gonna look after that. Besides, it's the regular servicing, nothing else. Everything is fine. So ओके, सो भैया कहाँ तक पहुँचे हम तो अभी लगभग खत्म की तरफ. अभी इंजन ऑयल डालेंगे. हाँ, इंजन ऑयल के बाद अभी चेन क्लीन करेंगे. ठीक है. चेन क्लीन के बाद अभी थोड़ा गाड़ी पोछ देंगे, एक बार टेस्ट राइड लेकर देखेंगे. ठीक है. उसके बाद अगर एकदम पूरा सही है तो डिलीवरी दे देंगे. ठीक है. वो जो एक आवाज़ था आ रहा कि नहीं, वो भी चेक कर लीजिएगा एक बार. वो भी हम चेक करेंगे. वो आपका क्लच केबल जो है वो बहुत हार्ड हो गया है, वो आपको चेंज करना पड़ेगा. अच्छा, आपके पास है? हाँ ठीक है, वो कर दीजिए. 97 रुपीज़ दाम है आपका. हाँ, कोई दिक्कत नहीं होगा. वो चेंज करने से आपका वो जो 1 गियर और 2 गियर में जो आवाज़ आता है वो वाला नहीं है. अच्छा ठीक है, बढ़िया है. इंजन ऑयल को किसे पता चलता है कि चेंज करने का टाइम आ जाता है? आपका एक इंजन ऑयल चेंज करने का लिमिट होता है. हाँ. और देखिए आपका एक इंजन ऑयल का आपका लगभग 5,000 किलोमीटर जैसे चलेगा. हाँ. ठीक है. उसके बाद आप अगर इंजन का एक क्या बोलते हैं जो ये होता है ना 18 का होता है. हाँ. तो वो अगर बहुत स्लिप हो जाता है, फूट जाता है, इनको जब चेंज करना होगा वो ऐसे हो जाएगा. अच्छा, ब्लैक कलर हो जाएगा. हाँ. जब आप समझ जाएगा तो चेंज करना जरूरी है. ठीक है. और आपका जो ये फ्यूल सेंसर है अभी ये काम कर रहा है. ठीक है. अभी रिजर्व पे है गाड़ी. ठीक है. अब रिजर्व के ऊपर जब जाएगा ये बड़ा बंद हो जाएगा. अच्छा ठीक है भैया. और आपका पार्किंग लाइट भी हो गया. अच्छा, जल रहा है अभी पार्किंग. हाँ, ये चेंज करना हुआ. ये भी जल गया. ठीक है भैया. ओके.
तो जैसे आपने देखा कि सर्विसिंग हो रही है अभी बढ़िया। तो घर पे सर्विसिंग करने का मुझे लगा काफ़ी बेनिफिट है जो हम लोग वहाँ जाके करते हैं। एक तो आपका टाइम सेव होता है, क्योंकि देखिए अभी सर्विसिंग चल रहा है बढ़िया से और मैं ऊपर पे खाना वाना बना रहा था। सो एक ही दिन में 2 काम हो पा रहा है। अदरवाइज़ दिन पे एक दिन छुट्टी मिलता है तो आपको वो भी अगर सर्विसिंग करके जाना पड़ा तो टाइम वेस्ट हो जाता है। सो आई गेस बस पेइंग एक्स्ट्रा 150 to 200 bucks, सो डिपेंडिंग अपॉन किलोमीटर आप कितना घर दूर है तो उनका चार्जेस होता है 150 to 200 रुपीज़। तो वो पे करने के बाद एक कम हो मैं साइलेंटली कोई टेंशन नहीं, आराम से सर्विसिंग बढ़िया तरीक़ा से हो रहा है। तो दिस इज़ फॉर एवरीबडी वांट्स, राइट। सो उसके साथ साथ यू कैन डू योर अदर वर्क ऑल्सो। सो आई गेस अंटिल नाउ व्हाट आई कैन से इज़ दैट वहाँ जाके सर्विसिंग करने से अच्छा आप यहाँ कर सकते। बट हाँ, एक दो डिसएडवांटेज है। वो क्या है कि फॉर एग्जांपल जो मेरा सॉकर ऑयल है वो थोड़ा कम हो रहा है, उसको चेंज करने का टाइम आ गया है। 10,000 किलोमीटर पे चेंज करने के लिए सजेस्ट किया है। वो अभी अगर करना चाहता हूँ तो वो अभी नहीं है, इट डजंट एग्जिस्ट है। सो यू हैव टू गो टू शोरूम। तो अगर शोरूम पे होता तो सब सामान वो भी हो जाता है। सो वही है बिसाइड्स, बट एनीवेज प्रो कॉन्स दोनों साइड में है। बट इफ़ यू सी प्रोज ज़्यादा है अगर घर पे सर्विसिंग करने का। सो टोटल आप टोटल कर रहे हो? हाँ, टोटल कर रहा हूँ मैं। सो सर्विसिंग हो चुका है, मैंने अभी टेस्ट ड्राइव लिया। सो आई फाइंड इट गुड। न्यू इंजन ऑयल डालने के बाद गाड़ी अलग ही हो जाता है। उसके बाद बाकी जो इशू था वो तो ठीक हो गया। सो दिस इट आई गेस। हाँ, तो वॉशिंग का भैया मुझे टोकन देंगे। सो नेक्स्ट टाइम व्हेन आई विजिट दी स्टोर, दी सर्विस स्टोर, वहाँ पे वॉशिंग हो जाएगा। दैट्स इट। 2162 रुपया इज द कॉस्ट ऑफ सर्विसिंग, फर्स्ट पेड सर्विसिंग विच आई एम डूइंग टुडे। सर्विसिंग डन, नाउ इज लिविंग। ठीक है भैया, थैंक यू सो मच। फिर मिलते हैं। बाय।